अस्सलाम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम 398 के बारे में ब्रीफ कर रहा हूँ। सबसे पहले इसको अनलॉक करें 3 सेकंड के लिए, फंक्शन सेट पे जाएं और फंक्शन सेट पे 4 ऑप्शन आपके शो होंगे। एआई यानी कि खुद ही मेंटेन करेगा टेम्परेचर। सुपर कूल नीचे वाले के लिए, पावर फ्रीज सुपर फ्रीज ऊपर वाले के लिए। अब टेम्परेचर सेट करें ज़रा, ये देख लें। टेम्परेचर सेट पे जाके इसको प्रेस करेंगे आप, ये टेम्परेचर सेट होगा। नीचे वाले का टेम्परेचर सेट होगा, ऊपर वाले का खुद ही मेंटेन करेगा टेम्परेचर, उसको सेट करने की ज़रूरत नहीं है। जज़ाकल्लाह, थैंक यू। लाइक करें, सब्सक्राइब करें।